Sammy and Anju. गाइस वेलकम टू माय ब्लॉग। मैं हूँ अंजू। मैं हूँ सैमी। गाइस आज हम ना पार्क जा रहे हैं। अबे जल्दी बोल, कल सुबह पनवेल निकलना। इतना बड़ा पार्क है, इसमें हम बस जाने वाले हैं थोड़ी देर में। अभी हम गाड़ी खड़ी हुई है अंदर, गाड़ी खड़ी हुई है। अभी हम दिखाते हैं गाड़ी कैसी है। ये रही गाड़ी, इस पर हम जाएंगे। वहाँ पर इतना मज़ा, इतना इंजॉय, इतना गाइस इतना इंजॉय करेंगे। मैं कमेंट बॉक्स में बताए कि आप भी जाएंगे कि नहीं। गाइस आज हम ना सबसे बड़े सिटी पार्क आए हैं। ये देखे, वो देखे। अब अंदर चलते हैं। चलो भाई चलते हैं। ये देखे, अभी मेघ गिरता। ये देखे, अभी ये झूला ना जो था ना, अभी ये चल रहा था झूला। अब बाबा को मैं अपने झूले से बताऊंगा कौन सा। ये देखिए बाबा, ये बाबा भी इतने अच्छे लग रहे हैं। गाइस इतना मज़ा आ रहा है, इतना मज़ा। वो रखिए रखिए, वो झूला इतना, वो जो है ना वो वाला है ना, वो जो है उसमें ना मैं इतना डर गया था, इतना डर। मेरी चीखें इतनी निकल गई, चीखें। गाइस इतना मज़ा आया था ना, इतनी ज़्यादा चीखें, मैं सारे मेरी तरफ डरने लग गए। हमें राइड लेने जा रहे हैं। बैठ सकते हैं आप। एक गाड़ी है, एक गाड़ी है, दो वेट करें तो गाड़ी अभी एक। गाइस अब ये देखे, ये चलने वाली है। ये देखे, तो डर भी लग रहा है। मैं अंकल कह रहे 2 चक्कर लगाने हैं। चक्कर दिखा। वो रखे वहाँ से लेके यहाँ तक आएगी। गाइस इतने चक्कर है, डर भी इतना लग रहा है। वो रखे, इतना डर लग रहा है। बाबा क्या होता है क्या? गाइस डर भी लग रहा है इतना। ये फंस गया। पता नहीं चलेगी, अंकल कह रहे हैं, पता नहीं क्या कह रहे हैं, चलेगी। गाइस इतना डर लग रहा है। ये देखे गाइस, पता नहीं बाबा ये नीचे तो नहीं चली जाएगी फिसल के। गाइस डर लग रहा है मुझे, बस इस चीज़ का डर है, फिसल के नीचे गिर जाए। बारिश हो रही है, ये देखे खड़े नहीं होना, ठीक है? बारिश हो रही है। डर लग रहा है, चल इस चीज का डर है, ये फिसल जाए ना, डर लग रहा है। और अभी हमने वो वाला झूला भी लेना है। गाइस इतना डर लग रहा है। और अभी हमने अंदर भी जाना है। डर लग रहा है भाई, बहुत डर लग रहा है, बहुत डर, थोड़ा बहुत डर लग रहा है। मेरा डर तो खत्म हो गया है। झूठ बोल रहा है। बहुत मज़ा आ रहा है गाइस, इतना मज़ा आ रहा है। अभी वो रखे हम वहाँ तक जाएंगे, फिर दोबारा वहाँ तक जाएंगे। ये रखे हमने यहाँ पे गाड़ी ली थी, गाड़ी ये रखे। मैं कुर्सी में बैठा था, येलो वाली में बैठा था। ये रखे गाइस, डर गाइस कितना गंदा पानी है। भाई मेरा भाई कह रहा था कि बोटिंग करनी है। हाँ अब नहीं करूँगा, इतना गंदा पानी है, क्यों ले रहे हो? आगे जा रहे हैं, आगे हम जा रहे हैं। गाइस मेरा थोड़ा बहुत डर तो हो रहा है। गाइस ये वाला जो झूला है ना, ये जो ऐसे जाता है, फिर यहाँ कुछ भी में ऐसा गाइस ना डर लग रहा है, इतना डर, इतना डर। आगे बस ये आखिरी चक्कर है बस। गाइस मेरा आ गया था। अब हम शाम को आए थे, अब रात हो चुकी है। ये देखे, अभी तो ये देखे, ये जो है ना ये झूला, ये ना गाइस ना खतरनाक है। इतना खतरनाक है, ये वाली भी, ये वाली भी।
मेरा भाई ना सबसे ड्रोन में झूला ले रहा है। मैं इतना ड्रोन में मैंने भी एक दिन लिया था, मेरी इतनी जोर की चीखें निकल आई थी गाइस। अब मैं ये नहीं लेने वाला, अब मैं अंदर जाऊंगा, बस वहाँ जाके वहाँ पे कोई खतरनाक नहीं है गाइस। अब इतना मज़ा आएगा ना अंदर जाके, मैं इतना मज़ा आता है ना वहाँ अंदर जाके खेलते हैं। तब एक दिन ना मैंने खेला था बाबा के साथ ना, बाबा ना गर्दों में जा रहे थे कार्टून में, हमें गोलियों से मारना था, गोलियों से मार रहे थे, फिर वो जो है ना वहाँ मुझे पकड़ा ही नहीं थे गाइस, पकड़ा रहे नहीं थे। अब हम दूसरे साइम इसको दबाओ तो गाड़ी चलेगी। चलो आप भी डालो अफजर। गाइस अब हम पार्क से जाने लगे हैं क्योंकि हमने अब सारे झूले ले लिए, अब कोई बचा ही नहीं जिसका हम ले। अब हम जाने लगे हैं बस, अब जाते सीधा घर में के खाना खा के सो जाएंगे हम लोग। चलो सकते ये सीढ़ियाँ चढ़ने लगे अब हम लोग, इधर से जाएंगे हम लोग, इधर से। गाइस आने में लाइक सब्सक्राइब शेयर कमेंट लाजमी करना क्योंकि हम आगे इतने मज़ेदार वीडियोस बनाते हैं और लाइक सब्सक्राइब शेयर और कमेंट करते नहीं हैं, ऐसा तो नहीं होता यार। बाय गाइस।